हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, अगर आप कोई बड़ा अप्लायंस इस फेस्टिवल सीजन में लेने का सोच हैं, जैसे कि एसी, रेफ्रिजरेटर या वॉशिंग मशीन, तो इस समय सबसे ज़्यादा अच्छा मौका है दोस्तों, क्योंकि अमेजॉन पे चल रही है द ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल, जिसमें आपको दोस्तों मिल रहा है 75% तक का डिस्काउंट। तो ज़्यादा नहीं, मैंने पाँच आइटम आपके लिए शॉर्टलिस्ट किया जो मैं आपको स्क्रीन पर दिखाने वाला हूँ। तो अगर आप इस तरह की चीज़ें लेने का प्लान कर रहे हैं तो बने रहिए इस वीडियो में, ये वीडियो आपके लिए काम का होने वाला है। और दोस्तों, आप ये अगर सोचें कि सीजन चला गया, अब इस समय एसी लेने का क्या फायदा, तो ऑफ सीजन में दोस्तों ये सब चीजें काफी ज्यादा डिस्काउंटेड रेट पे मिलती हैं। जो भी मैं प्राइस बताऊंगा उस पे आपको 10% एडिशनल और डिस्काउंट, इंस्टेंट बैंक डिस्काउंट मिलेगा अगर आप HDFC का क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड यूज करते हैं। तो अगर आपके पास HDFC का डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड नहीं भी है, तो भी आप अपने किसी फ्रेंड से, रिश्तेदार से या किसी और से भी ये कार्ड ले करके इस चीज का फायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप देख सकते हैं कि LG का एक 1.5 टन 5 स्टार वाईफाई इन्वर्टर विंडो एसी है। ये फुल कॉपर पर है और ये बाकी विंडो एसी से काफी ज्यादा अलग दिखता है, स्टाइलिश दिखता है, खूबसूरत दिखता है। 5 स्टार है, इन्वर्टर कंप्रेसर है। इन्वर्टर कंप्रेसर दोस्तों थोड़ी नई टाइप की टेक्नोलॉजी हो गई और ये आपको मिल रहा है मात्र 30,950 रुपए में। इसमें भी लगभग 2 से 3,000 रुपए आपके और कम हो जाएंगे अगर आप HDFC का डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड अगर आप यूज करते हैं। तो ये एक दोस्तों मेरी फर्स्ट पिक थी, इसका लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में है, देख सकते हैं आप। और इसके बाद सेकंड जो एयर कंडीशनर है वो है स्प्लिट एसी, LG का 1 टन 5 स्टार इन्वर्टर एसी। ये भी दोस्तों फुल कॉपर पर है और दोस्तों इसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, काफी अच्छा है। 32,990 रुपए का मिल रहा है। MRP 50,490 रुपए है। इस 32,990 रुपए में भी आपके 3,000 लगभग छूट जाएंगे अगर आप HDFC का डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं तो। और इसके बाद फिर जो एसी है वो वोल्टास के विंडो एसी 1.5 टन 3 स्टार विंडो एसी दोस्तों आपको मिल रहा है 22,999 रुपए में। इसमें भी 2 से 3,000 रुपए आपके कम हो जाएंगे अगर आप HDFC का क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड यूज करते हैं। और ये भी दोस्तों फुल कॉपर पर है। वोल्टास का 1 टन 3 स्टार विंडो एसी है दोस्तों स्क्रीन पर, और ये भी मिल रहा है आपको 18,999 रुपए में। इस पे भी आपको 10% एडिशनल डिस्काउंट, इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है, कैशबैक नहीं। आपका चेकआउट के वक्त ही अगर आप HDFC का कार्ड यूज करते हैं तो ये पैसे आपके कम हो जाएंगे। इसके बाद स्प्लिट एसी है 1.5 टन 3 स्टार वाईफाई इन्वर्टर एसी, और ये है दोस्तों 33,990 रुपीज का, और इसकी MRP देखिए 60,990 रुपए है। तो काफी अच्छा प्राइस पे इस समय आपको ये मिल रहा है। और एक फिर लास्ट एसी जो है दोस्तों वो है वोल्टास का 1.5 टन 3 स्टार स्प्लिट एसी। ये भी फुल कॉपर पर है, ये दूसरा मॉडल है और ये 29,390 रुपए का है दोस्तों। इसमें भी आपको 10% डिस्काउंट आपको बैंक ऑफर मिल जाता है, देख सकते हैं आप, नीचे डिस्प्ले हो रहा है। तो दोस्तों ये थे एयर कंडीशनर्स। आ जाते हैं सीधे रेफ्रिजरेटर्स पे। रेफ्रिजरेटर्स पे भी दोस्तों मैं बहुत ज़्यादा मॉडल्स आपको नहीं दिखा रहा हूँ कि आप कंफ्यूज ना हो, और अगर आपको लेना है तो इन्हीं 4-5 मॉडल में से आप अपनी पिक ले सकते हैं। चलिए रेफ्रिजरेटर्स पे सीधे दोस्तों आ जाते हैं। रेफ्रिजरेटर्स पे डबल डोर रेफ्रिजरेटर मैंने शॉर्टलिस्ट किया है क्योंकि इकोनॉमिकल रहते हैं और लॉन्ग टर्म बिल्कुल वर्किंग करते रहते हैं। तो LG का दोस्तों 284 लीटर्स का 3 स्टार जो है इन्वर्टर वाले कंप्रेसर वाला ये आपका रेफ्रिजरेटर है। कन्वर्टेबल भी है। कन्वर्टेबल मतलब जब भी आप चाहें तो आप इसका जो फ्रीजर वाला जो पोर्शन है उसको भी आप रेफ्रिजरेटर में कन्वर्ट कर सकते हैं जब आपको फ्रीजर का यूज ना करना हो, ठीक है दोस्तों। तो ये है आपका 29,690 रुपए में। याद है जो भी मैं प्राइस बता रहा हूं इस पे आपको फर्दर डिस्काउंट मिल जाएगा 10% का। इसके बाद है दोस्तों LG का देखिए 260 लीटर 2 स्टार इन्वर्टर फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर, और ये 21,490 रुपए का। इस पे भी आपको 10% फर्दर डिस्काउंट मिल जाएगा। LG के रेफ्रिजरेटर्स काफ़ी क्वालिटी वाइज अच्छे रहते हैं। तीसरा जो है वो थोड़ा खूबसूरत सा फ्लोरल प्रिंट में है, देखिए आगे, और ये है 260 लीटर का LG का 3 स्टार इन्वर्टर लीनियर फ्रॉस्ट फ्री डबल डोर रेफ्रिजरेटर, और ये आप स्क्रीन पर दिख रहा है। लिंक सबके दोस्तों डिस्क्रिप्शन में है, और ये आपको मिल जाता है 27,490 रुपए में। काफ़ी और फोटोज भी आप स्क्रॉल करके अंदर बाहर सब चीज़ें आप देख सकते हैं। और
हैवी अप्लायंस अमेजोन से लेने में आपको कोई संकोच नहीं होना चाहिए। अगर अप्लायंस टूटा फूटा आता है, खराब होता है, सिंगल क्लिक पे बिना क्वेश्चन कोई भी पूछे वो आइटम आपका रिप्लेस हो जाता है बिना कोई झंझट के। काफी लोग सोचते होंगे कि झंझट में पड़ जाएंगे अगर आइटम खराब आ गया, डेंट आ गया रेफ्रिजरेटर पे, तो ऐसा नहीं होता दोस्तों। बहुत ही अच्छे से सही आता है और इन केस अगर ये सारी चीजें हो भी जाएं तो आपका रिप्लेसमेंट बहुत इजी होता है। उसके बाद दोस्तों आखिरी रेफ्रिजरेटर जो शॉर्टलिस्ट किया है वो है एलजी का 260 लीटर 3 स्टार फ्रॉस्ट फ्री डबल डोर रेफ्रिजरेटर। और ये देखिए, ये दोस्तों मिल रहा है आपको 23,490 रुपए में। इस पे भी आपके 10% छूट जाएगा अगर आप HDFC से पेमेंट करते हैं। और दोस्तों एलजी के बाद जो है वो आ जाते हैं वर्लपूल के रेफ्रिजरेटर पे। वर्लपूल का देखिए 245 लीटर का 2 स्टार ये रेफ्रिजरेटर है। ये है 18,990 रुपए का। इस पे भी आपको 10% फर्दर डिस्काउंट मिल जाएगा। और फिर आ जाता है दोस्तों सैमसंग का 253 लीटर 3 स्टार इन्वर्टर फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर। ये दोस्तों आपको मिल जाता है 23,090 रुपए का और इस पे भी 10% डिस्काउंट मिलेगा हर चीज की तरह। उसके बाद दोस्तों आ जाता है वर्लपूल का 265 लीटर 3 स्टार फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर। ये आपको मिल जाता है 23,240 रुपए में। वर्लपूल के रेफ्रिजरेटर्स एलजी के मुकाबले थोड़े से आपको सस्ते पड़ते हैं, ठीक है, तो आप वर्लपूल भी ले सकते हैं। और फिर ये देखिए ब्लू कलर का काफी अच्छा डिजाइन है 245 लीटर का 2 स्टार फ्रॉस्ट फ्री डबल डोर रेफ्रिजरेटर। ये आपको मिल जाता है लगभग 16-17 हजार रुपए में दोस्तों। इस समय करंटली अनअवेलेबल है, लिंक फिर भी मैं डाल दे रहा हूं क्योंकि जब मैंने इसे शॉर्टलिस्ट किया था तब वहां पे प्राइस इसका दिखा रहा था दोस्तों। इसके बाद आ जाते हैं सीधे वॉशिंग मशीन्स पे। वॉशिंग मशीन्स पे बहुत ही अच्छी इस समय डील चल रही है। 6 किलो की जो एलजी की जो वॉशिंग मशीन है जो इन्वर्टर मोटर पर है और ये फ्रंट लोडिंग है दोस्तों, ये आपको मिल जाती है मात्र 23,490 रुपए में और 10% फर्दर और आपके पैसे छूट जाते हैं। और इसके बाद एलजी की 8 किलो की है जो कि 33,990 रुपए पे है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। और अगर आपका बड़ा परिवार है तो आपको 8 किलो वाली लेनी चाहिए। और उसके बाद देखिए एलजी की 6.5 किलो की है। ये भी दोस्तों आपको 22,000 रुपए की मिल रही थी। इस समय करंटली आउट ऑफ स्टॉक दिखा रहा है, लेकिन आप इसे चेक करते रहिए लिंक को, ये धीरे से आपकी इन स्टॉक दोबारा हो जाएगी। और ये आपको डिस्काउंट के बाद लगभग 20 से 21,000 रुपए में मिल रही, जो कि 6.5 किलो की मशीन है। बहुत ही अच्छी डील है ये। और उसके बाद आखिरी दोस्तों मैं दिखा देता हूँ एलजी का 7 किलो की जो मशीन है फ्रंट लोडिंग, वो आपको मिल जाती है 29,990 रुपए में दोस्तों। IFB वगैरह की मशीन मैं इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि IFB की जो मशीनें हैं वो आफ्टर वारंटी पीरियड यानी साल 2 साल बाद जो है वो मेंटेनेंस ज्यादा मांगती हैं। हैवी ड्यूटी मेरे हिसाब से वो उतनी ज्यादा नहीं होती जितनी की मेंटेनेंस फ्री चीजें दोस्तों मेरे हिसाब से रहनी चाहिए। तो हैवी ड्यूटी वो इतनी नहीं है, इसीलिए मैं उसे नहीं दिखा रहा हूं। तो दोस्तों ये थी मेरी टॉप 5 पिक्स एसी में, टॉप 5 रेफ्रिजरेटर्स में और टॉप 5 आपकी वॉशिंग मशीन्स में। माइक्रोवेव अगर लेना है तो उसके भी मैं लिंक कुछ मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप वहां पे क्लिक करके दोस्तों चेक कर सकते हैं। तो आप इस अमेजॉन द ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल का फायदा जरूर उठाइए। चलिए मिलता है फ्रेश इंटरेस्टिंग वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड बाय बाय।